अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपके साथ तला मुर्ग़ बनाने की रेसिपी शेयर करेंगे। तो चलिए अब हम बनाना शुरू करेंगे। मुर्ग़ इसको ऑयल डाल के फ्राई कर लेंगे एकदम कलर चेंज होने तक। और इसमें हम डालेंगे 2 टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट और थोड़ा सा नमक। अब हम इसको तलने के लिए रख देंगे एकदम कलर चेंज होने तक। इसको फ्राई करेंगे। और ये जो चिकन से पानी रिलीज़ होता वो पूरा सुखाएंगे हम। और देखिए आप पानी कैसे निकला इसमें से। ये पूरा पानी ड्राई होना है। जब तक हम इसको ऐसे ही हिलाते रहेंगे। अब ये चिकन में का जो पानी रिलीज़ हुआ था वो पानी भी पूरा ड्राई हो गया और ये अच्छे से फ्राई भी हो गया चिकन। अब हम इसमें मसाले ऐड कर लेंगे। अदरक लहसुन का पेस्ट 1 टीस्पून डालेंगे। अब हम और डालेंगे क्योंकि थोड़ी ग्रेवी बनेगी इससे। और हल्दी पाउडर 1/2 टीस्पून और रेड चिली पाउडर 2 टीस्पून डालेंगे अब हम इसमें। गरम मसाला पाउडर 1 टीस्पून और डालेंगे हम इसमें ज़ीरा पाउडर, भुना हुआ ज़ीरा पाउडर है ये 1 टीस्पून। और ये कटी हुई प्याज डाल देंगे अब हम इसमें। एक चॉप की हुई प्याज है ये, रफली चॉप कर लेंगे। और इसमें हम धनिया पाउडर 1 टीस्पून भी डालेंगे। अब हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसको हम फिर से सूखा भुनेंगे। अच्छा फिर से तले जाने तक हम इसको भूनेंगे। कलर चेंज हो जाना इसका अच्छा पूरे से। और अब ये जो चिकन में मसाला डालने के बाद में मैं इसको एक 10 से 15 मिनट तक लो फ्लेम पे भून ली। और अब जो है सो इसमें मैं हरा मसाला डालूँगी। हरा मसाला में जो है सो हरा धनिया है और पुदीना और ग्रीन चिली से 2 से 3। और अब हम इसमें ये ऐड कर लेंगे। और अब हम इसमें थोड़ा सा लेमन जूस, एक कटा हुआ लेमन है वो डाल देंगे अब हम इसमें। अब हम इसको अब और 2 मिनट तक दम पे रख के फ्लेम ऑफ कर लेंगे और इसको डिश आउट कर लेंगे हम। और अब ये सूखा मुर्ग़ तैयार है। आप इसको सर्व कीजिए नान की रोटी फिर या रुमाली रोटी या फिर तो तंदूरी रोटी के साथ में भी बहुत अच्छी लगेगी ये। आप इसको इसके साथ में सर्व कीजिए। और जो है सो मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो आपको प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरे इस चैनल को। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।